हाय एवरीवन, दिस इज कुलदीप। यू आर वाचिंग जस्ट ड्राइव विद मी। आज मैं सर्विस सेंटर आया था फोर्ड फ्री स्टाइल के, और एक्चुअली मेरी गाड़ी में रेटलिंग साउंड आ रहा था। सो आप जब पहली बात तो मैं बता दूं, ये दिस इज़ नॉट द इशू इन एनी कार। किसी भी कार में अगर एक पर्टिकुलर रेटलिंग साउंड आता है, अगर किसी कार में एक ही जगह से हर किसी कार में, लाइक मारुति की हुई, hyundai की हुई या किसी और की, तो उसमें अगर एक ही पर्टिकुलर जगह से साउंड आ रहा है तो इट कैन बी द इश्यू। बट अगर हर बार अलग अलग जगह से रेटलिंग साउंड आता है या बेकार रोड पे चलाने से रेटलिंग साउंड आता है, तो कभी भी वो गाड़ी की प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जब आप बेकार रोड पे चलाते हो तो गाड़ी में वो रेटलिंग साउंड आने लगता है। अच्छा, उसके अलावा क्या होता है कि कई बार जैसे टाई रॉड होता है, फ्रंट जो सस्पेंशन है उससे अगर आपका साउंड आ रहा है तो वो कभी कभी कुछ चीज़ें सी डिफ़ॉल्ट या फॉल्टी होती हैं, तो उसकी वजह से प्रॉब्लम हो जाती है। वो आप कह सकते हो कि उस गाड़ी का इशू है या ऐसा कुछ है। ठीक है, तो मैं जो रेटलिंग साउंड मेरी गाड़ी में थे वो मैं बताने वाला हूँ। उसके बाद बताने वाला हूँ वो कहाँ कहाँ सही हुए, कैसे सही हुए। पहला मेरा जो साउंड डोर से आ रहा था, डोर में क्या होता है, बहुत लोग दिखा रहे थे, मतलब सबकी अलग अलग तरीके से आवाज़ आया, तो उन्होंने उसी तरीके से मेंशन किया अपनी वीडियो में। जैसे कुछ लोग बोल रहे थे कि इसको प्रेस करोगे तो इसमें से आएगा। सो किसी भी गाड़ी की अगर डोर पैनल्स को, मतलब ये प्लास्टिक पैनल्स को अगर आप प्रेस करोगे तो हल्की हल्की कट कट करके आवाज़ आती है। दैट इज़ कॉमन थिंग। बट जब आपकी गाड़ी चल रही होती है, जब आवाज़ आ रही होती है उसमें, तो दैट इज़ नॉट दी कॉमन थिंग। उसके दो रीज़न हो सकते हैं। या तो आपकी रबर बीडिंग जो है उसमें थोड़ा बहुत इशू है, लाइक वो थोड़ी सी घिस गई है, या फिर मैक्सिमम टाइम वो जो रीज़न होता है उसका लॉक होता है। लॉक जो होता है इसमें, इसके जो डोर पैनल्स में लॉक होता है, उसकी वजह से ये साउंड ज़्यादा होती है। लेट मी जस्ट शो यू दी लॉक, कि वो डोर पैनल्स के लॉक कहाँ पर है। तो मैं दूसरे डोर पैनल का जो लॉक है वो दिखा देता हूँ आपको। ये जो डोर है इसका ये जो लॉक है, ठीक है, और ये आप देख पा रहे होंगे जिसमें ये ग्रीसिंग हो रही है, दिस वन, या ये दिस वन। तो जो मतलब मैं बहुत शॉर्ट में बताता हूँ उस चीज़ का। जो डोर में जो साउंड आ रही थी वो उसकी प्लास्टिक से या कहीं से नहीं आ रही थी, वो उसके जो लॉक्स होते हैं वो थोड़े से लूज हो जाते हैं। लूज होने के बाद जो प्लास्टिक की बीडिंग होती है वो आपस में टच करती है, और उसके बाद जब भी आप गाड़ी धूप में खड़ी करते हो तो उसकी जो रबड़ होती है वो थोड़ी थोड़ी सूखने लगती है। ठीक है, तो ये बहुत सारे रीजंस मिला के एक आवाज़ क्रिएट कर देते हैं, और उसका जब सोल्यूशन आपको करना हो तो लॉक पे हमेशा ग्रीसिंग करो। उसके जो दूसरा एक और अंदर होता है, डोर के अंदर होता है लॉकिंग, उस पर भी ग्रीसिंग करो। उसके अलावा फिर जो साइड वाली बीडिंग होती है, जैसे बाहर से जब आप देखोगे तो यहाँ पे ये जो रबर्स होती है यहाँ पे इधर लगी होती है, इसको आपको ग्रीसिंग हल्की सी करनी होती है। जब आप उसको ग्रीसिंग कर दोगे तो उसके बाद मैक्सिमम टाइम आपकी आवाज़ खुद ही चली जाएगी। उसके बाद भी नहीं जाती है तो आप सर्विस सेंटर जाएं, फालतू में किसी चीज़ की टेंशन ना लें। सर्विस सेंटर वाले को बताएं, दे विल आइडेंटिफाई और दे विल चेक इट। उसके बाद जो भी इशू होता है उसको रिजॉल्व 100% कर देंगे। अच्छा, उसके बाद जो मेन होती है पीछे की जो डिग्गी की आवाज़ आती है, उस जो मैकेनिक है, प्रदीप नाम है उनका, 3 गाड़ियों में उन्होंने ये प्रॉब्लम फेस की थी और तीनों गाड़ियों में आने लगी थी आवाज़। और ये आती क्यों है, जब आप बेकार रोड पे चलाते हैं जहाँ बहुत ज़्यादा धूल है, बहुत ही ज़्यादा, मतलब ऊपर नीचे रास्ता है, तो क्या होता है, धूल होने की वजह से, ऊपर नीचे रास्ता होने की वजह से जो उसमें धूल आती है, तो वो उसके जो शॉकर्स होते हैं, शॉकर्स के जस्ट ऊपर एक पैनल लगा होता है प्लास्टिक का, वो मैं दिखा दूंगा आपको। उस पैनल पे वहाँ धूल जम जाती है, धूल जमने की वजह से वो ऊपर तक डिग्गी में आता है। वो पीछे ऐसे ऐसे करके स्प्रिंग होता है, तो स्प्रिंग की वजह से वो आवाज़ करती है। वो बहुत ही बेकार साउंड होता है, और यू विल नेवर गेट कि वो आवाज़ कहाँ से आ रही है। आपको लगे सीट में से आ रही है, कहीं और से आ रही है, बट वो एक्चुअल में वहाँ से आती है। वो भी उस बंदे ने सही करी है, वो कैसे सही करी बता दूंगा। उसमें भी ग्रीसिंग करी है, ग्रीसिंग करने के बाद वो आवाज़ पूरी तरह से प्रॉपरली सही हो चुकी है। तो इस टाइम पे गाड़ी में कोई भी रेटलिंग साउंड नहीं बचा है। सिर्फ मेरे जो भगवान की एक छोटी सी स्टैचू लगा हुआ है, स्टैचू के साइड में एक और है, उसमें जो थोड़ा प्लास्टिक में से आवाज़ है, अदरवाइज एवरीथिंग इज ओके। इसके अलावा एक और मेन प्रॉब्लम मैंने फेस की थी, वो लेफ्ट साइड में जो टाई रॉड है, जैसे कुछ लोग टाई रॉड बोलते हैं, स्टीयरिंग रैक भी होती है, वो अगर फॉल्टी हो जाता है तो वो भी आवाज़ करता है। जब मैं स्पीड ब्रेकर पे जा रहा था तो करके एक कच करके एक, मतलब डिफरेंट सी साउंड होती है, सो वो साउंड आई थी।
वो साउंड भी मैंने मतलब कैच की थी जब मैं बहुत साइलेंट रोड पे जा रहा था। तो मैंने जब स्पीड ब्रेकर पे से गाड़ी गुजरी तो 2 बार वो ऐसा लगा मुझे, 2 बार मैंने ऐसा नोटिस किया। तो उसमें भी ग्रीसिंग करा दी है मैंने, सिर्फ नॉर्मली। उसने बोला है कि अभी मैं ग्रीसिंग कर रहा हूँ, नॉर्मली जो ऑयल होता है वो डाल रहा हूँ। बट इन केस अगर इसके बाद भी अगर आपको ये फील होता है तो आगे हम जाके चेक करेंगे। उसके लॉक्स होते हैं, रबड़ के लॉक्स होते हैं, अगर वो कट गए होते हैं बेकार रोड पे चलने की वजह से तो वो चेंज हो जाते हैं, वो चेंज कर देते हैं। और शायद वो चार्जेबल हो, क्योंकि वो रबड़ का होता है, उसका कोई गारंटी नहीं होती। अदरवाइज फॉल्टी कुछ भी जैसे टायर रॉड हुआ या कुछ हुआ तो आपके अंडर वारंटी के अंदर वो कट जाते हैं, तो उसमें आपको फिर टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो सोल्यूशन यही है कि आप पहले सर्विस सेंटर के पास जाएं, आइडेंटिफाई करें। अगर आपको आप आइडेंटिफाई कर चुके हो तो आप उनको बताएं यहाँ से आवाज आ रही है। नहीं कर चुके हैं तो वो लोग आइडेंटिफाई करेंगे और फिर उसके बाद उसको पूरी तरह से चेक करेंगे। तो ये कुछ एक वीडियो थी और ये बहुत ज़्यादा बड़ा इशू था जब आप गाड़ी चल रहे होते हो, साइलेंटली चला रहे होते हो, तो आपको जब इस तरीके की आवाज़ आ रही थी कैबिन में तो वो बिल्कुल मज़ेदार नहीं होती। आई थॉट कि मेरे को एक इस पे वीडियो बना देनी चाहिए, क्योंकि रेटलिंग साउंड के ऊपर बहुत सारी वीडियोस पड़ी हुई हैं और सबकी, बहुत सारे लोगों की किसी की कुछ और इशू हुआ है, किसी का कुछ और इशू हुआ है। तो वो 2-3 चीज़ें हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। वो जो एक मेन क्लिप है जो पीछे वाली जो आवाज़ आ रही थी वो मैं इसमें ऐड कर दूंगा, तो यू विल चेक इट। उस बहुत जरूरी है। आवाज आ रही है 100 कर रबड़ आवाज इस वजह से आती है, सूखी चलने के कारण रबड़ होती है, ये रबड़ होती है। हाँ, ये ऊपर वहाँ में फंसती है कौन। अच्छा, ये सूख जाती है जब बहुत ज्यादा, आवाज आने लगती है इससे, इसके लिए तो इसको और कोई पकड़ भी नहीं पाता होगा। हाँ। इसलिए ये वहाँ में जंप लेती है ना, वहाँ उसमें लगती है कटोरी में, तो उसमें आवाज करने लगती आती है। अब गिरी सिरे हो जाएगी तो कोई ऐसी वो नहीं आएगी। बेटा पलंग की भी ऐसे खींच के लगा दे, चल ले बस। बस। अच्छा, ऊपर लग जाती है इस तरीके से। सी जैसा कि हमारे जो मैकेनिक है प्रदीप, ये है हमारे प्रदीप मैकेनिक। एक बार देख लीजिए प्रदीप, आपको भी थोड़ा सा, ये काफ़ी एक्सपर्ट हैं, काफ़ी सारी चीज़ों को इन्होंने, जितनी भी नॉइज़ आ रही थी, डोर में नॉइज़ आ रही थी वो पूरी रिजॉल्व कर दी है।